અમદાવાદ જિલ્લામાં આવેલું ગુજરાતનું સાયન્સ સિટી ભારતનું બીજા ક્રમનું ભારતનું સૌથી મોટું કલકત્તા ખાતે આવેલું છે અને ગુજરાતનું સૌથી મોટું સાયન્સ સિટી અમદાવાદ જિલ્લામાં આવેલું છે ગુજરાતનું સૌપ્રથમ થ્રીડી સિનેમા ગૃહ સાયન્સ સિટી ખાતે પણ આવેલું છે ઉતાવળો डॉट्स बने हुए हैं जो तो ऊपर लगे हुए हैं उनके अंदर डिटेक्ट करते हैं एंड इसका डाटा कंप्यूटर को शेयर किया जाता है और कंप्यूटर द्वारा से ऑरेंज के ऊपर कमांड दिया जाएगा और इन डॉट्स के नीचे ओपन बेस होते हैं जो कोई भी डायरेक्शन में घूम सकते हैं ये आपको गेम प्ले करके दिखाएंगे चलो तो चालू करें रोबट डडाले ठोल रोबट ए डडा पकडा ए मार्यो ए को बारे हो मारे मार त केम नथि रोबट को खबरौ नै मारतो भई त हे कि देख खातल हो ओ बाइक हिन्जा जो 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 जो, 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 जो।

फाइट करने की कोशिश भी करेंगे

જો લો રબુ ભાઈ હામે મારે જો તો માણસ ભૂલ ખાઈ જાય પણ રોબોટ કોઈ ભૂલ ખાતો નથી જો તમારી નજર સામે રમેનો લો હામે હામે બે એક માણસ છે અને એક રોબોટ છે બે રમેન કેવું રમે જોઈ લો उसके पीछे का रहना है और छोटे बच्चों, छोटी वाइट को आगे रखना है जिससे सभी को दिखे ये जो तो रोबोट है इसका नाम प्रोस्थेटिक आर्म जब कोई इंसान किसी दुर्घटना में या वॉर में अपना हाथ गवा तो तो दे तब इस हम का उपयोग होता है इस आर्म को मन के मशीन से जॉइंट किया जाता है एंड बाइंड द्वारा कमांड दिया जाता है यह किसी चीज भी उठा सकता है जैसे कि पेन कागज पानी का ग्लास पानी के बोतल बुक वगैरह और इसका एडवांटेज ये भी है कि ये तीन सौ साठ डिग्री रोटेट हो रो सकता है आप यहाँ देख सकते कैसा इसमें पहला जो रोबोट है जो सर्वे पे जा सकता है दूसरा जो रोबोट है जो माउंट एरिया पे जा सकता है तीसरा जो रोबोट है इसका नाम स्नेक रोबोट है जो जा सकता है और पेड़ पर चढ़ सकता है चौथा जो, जो रोबोट है इसका नाम है रोबोट नामिपरी जगह पे बैलेंस कर सकता है इन सब रोबोट का इस्तेमाल इंडियन आर्मी में होता है इसलिए हमें गवर्नमेंट ने इसे ऑपरेट करने के परमिशन नहीं दिए है इसलिए आपको दिखाने के लिए यहाँ पे स्टैटिक रखे गए हैं स्पेस रॉबोट है इसके दो पार्ट्स होते हैं आगे जो पार्ट्स है उसका नाम रोबोनेट है इसे स्पेस इस में ह्यूमन की हेल्प के लिए और स्पेस में स्पेस और सैटेलाइट के मेंटेनेंस के लिए इसका इस्तेमाल होता है यह आपको इस देगा का आपको सुनना है और इसका कड़े इस... में जंतुना सुधा छिटका का छिपका में रहता है और इससे किसान अपने खेत की मैपिंग भी कर सकते हैं और खेत के निगरानी भी रख सकते हैं इसका इस्तेमाल पंजाब हरियाणा राजस्थान और गुजरात जिस राज्य में इसका इस्तेमाल हो रहा है ये स्टैटिक रॉकेट है आप इसका डाउन

और दूसरा जो रॉबोट है इसका नाम सॉक्स रोबोट है जो एक है, इसे कहते है। इसके तीन अंश हैं। फर्स्ट एंड सेकेंड आम सजरीकरण सेके का काम करते हैं और जब दोनों आम काम करना बंद कर दे तो तीसरा आम दोनों का काम का अकेले कर लेता है और बीच में कैमरा है ए, जिसकी मदद से डॉक्टर ऑपरेट कर करते हैं

ये जो रॉबर्ट है इसके नाम वेट शिफ्टिंग रॉबर्ट है जो वेट को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने का काम करता है और ये सीढ़िया भी चढ़ सकता है आप इसका डबू यहां सकते हैं આ રોબોટ ઇન્ડિયન આર્મીમાં પણ કામ કરતો હોય છે જો આર્મી જો એનો કલર છે અને ઝાડ ઉપર ચડવું હોય તો એવી રીતે ચડી શકે છે આ રોબોટ દિવાલ જોડે કામ કરી શકે જો દીવાલ ઉપર ચડે છે આ રોબોટ ભૂકંપમાં પણ કામ કરતો હોય છે જો પડી ગયેલું વસ્તુ હોય ये गोती है के मानस आपको दिखाने के लिए अंदर एक आर्टिफिशियल रखा है जैसे जैसे रोबोट आगे बढ़ेगा कमाल इंडियन आर्मी होता है इसके दो आर्म्स होते हैं फर्स्ट आर्म से ग्राइंड कर सकता है और सेकंड आर्म से बम को डिटेक्ट करके डिफ्यूज कर सकता है और ये बड़ा काला ले 790 के चल सकता है आप इसका देख पे देख सकते हो और पीछे स्क्रीन पे देख सकते हो और पीछे जिसे नहीं दिखा दे रहा है आप टोर खत्म होने के बाद यहाँ कर सकते हो और इसके आगे गेम और ईयर शो है जिस किसी को भी गेम प्ले करना है वो काउंटर से टिकट परचेस करके गेम प्ले कर सकता है और इसमें दस साल से छोटे बच्चों को अलाउड नहीं है अब आप ગેલેરીમાં મજાદ આવે મજાદ આવે એક વ્યક્તિના બસ્સો રૂપિયા હોય છે તો તમે ના જોયો હોય રોબોટ ગેલેરી સાયન્સ સિટીમાં તો એક વાર અચૂક આવજો અને જોજો અને મજા માણજો જોવા આવશો આપણે નહીં આ શેનું બનેલું હોય લોખંડ લોખંડનું હોય જો તો ટાયર હોતોને ફિટ કરે આ બધું કઈક નવું નવું છે ને આ બધાને કહી દે આપણે ક્યારેક તમે આવજો રોબોટ ગેલેરી જવા કેટલા રૂપિયા હોય રૂપિયા ટિકિટ છે એક જણાની